अस्सलाम वालेकुम जी। जोंक्शन RX3S स्पेशल एडिशन 400cc बाइक 2 दिन पहले ख़रीदा हमने। तो टूर पे निकलने से पहले इसकी कुछ जनरल क्लीनिंग और मेंटेनेंस कर लेते हैं ताकि टूर में कोई प्रॉब्लम ना आए। वीडियो एंड तक देखें। इसमें कुछ आपको ट्रिक्स भी बताते हैं कि मीटर की रीडिंग वगैरह कैसे रीसेट करते हैं, कुछ मॉडिफिकेशंस भी करेंगे छोटी मोटी, और वीडियो के एंड पे आपको दिखाते हैं कि मॉडिफिकेशंस के बाद कैसी लगती है बाइक। चलें जी, आगे लेके चलते हैं आपको। सबसे पहले जी बॉक्सेस से स्टार्ट करते हैं। इसके बॉक्सेस रिमूव करते हैं। इसके बॉक्सेस रिमूव करना कंपैरेटिवली बाकी जो जोंक्शन के मॉडल है, जोंक्शन RX सिंपल वाला, इससे कंपैरेटिवली तो सिंपली मैंने पहले अनस्क्रू करके रखे हुए थे आपको बस दिखाने के लिए। यहाँ पर अनस्क्रू करेंगे तो ये पीछे ये लॉक्स है, ये पाइप के साथ बेसिकली बंद करते हैं। ये अंदर व्हील बने हुए थे तो ये पाइप के साथ ग्रिप पकड़ लेते हैं और टाइट हो जाते हैं। तो अनस्क्रू किया तो ये लूज़ हो गए, आप देख सकते हैं नीचे गिर गया पाइप। ये बस आपने एक छोटा सा जग देना और ये बाहर आ जाएगा। अभी तो ये थोड़ा हार्ड हुआ है, काफ़ी अर्से से खुले नहीं है शायद, तो इसको थोड़ा और जोर लगाते हैं दूसरी साइड से। और इसी तरह सिंपली दूसरा बॉक्स भी ओपन कर लेंगे। थोड़ी वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं दूसरे बॉक्स को ओपनिंग की। तीसरे वाला जो बॉक्स है उसके अंदर सिर्फ एक स्क्रू है दरम्यान में रेड कलर का, इसको आप अनस्क्रू करेंगे और अनस्क्रू करने के बाद इसको पीछे पुश करना है थोड़ा सा। तो लॉक में लगे हुए हैं। इसकी सीट को एक कवर को ओपन करते हैं, जितना गाड़ी का बॉनेट ओपन करते हैं। इसमें एक की लगा के आपने राइट साइड को थोड़ा सा पुश करना है तो ये आपकी सीट अनलॉक हो जाएगी और ये पूरा कवर ऊपर आ जाएगा। और यहाँ से हम इसका ऑपरेशन स्टार्ट करेंगे। पे लगे हुए हैं, सब कुछ लूज पड़ा हुआ है। कॉन्टैक्टर्स, डस्ट देखें कितनी ज़्यादा। इस सारे को भी नया करते हैं, क्लीनिंग करते हैं और कुछ छोटी मोटी चीज़ें जो कनेक्शंस लूज हैं उनको टाइट करते हैं। कॉन्टैक्टर्स को क्लीन करके दोबारा लगाते हैं जी। चलो अच्छा, ये फ्रेम रिमूव करेंगे। लॉन्ग टूर पे तो बॉक्सेस चाहिए होते हैं हमें, शॉर्ट टूर पे बॉक्सेस की ज़रूरत नहीं होती। जब बॉक्सेस रिमूव करते हैं तो ये एरिया जो आपको सीट का बैक सीट नज़र आ रही है ये वाली, बड़ा और लगती है। तो इस पर हम आफ्टर मार्केट सीट लगवाएंगे। आपको दिखाते हैं कैसे हमने बनवाई है। फ्रेम को रिमूव करने के लिए हमें ये जो पार्ट येलो कलर में आपको ऑरेंज कलर में नज़र आ रहा है, इसको रिमूव करना पड़ेगा। और इसको रिमूव करते हैं, फाइनली हम अपना फ्रेम बाहर निकाल लेते हैं और इसको दे के आते हैं और इसके ऊपर पहले लकड़ी से कुछ सीट बनवाते हैं, फिर उसकी कुशनिंग करवाते हैं। आपको साथ साथ वो भी दिखाते हैं। तीन स्क्रू हमने रिमूव किए हैं, एक यहाँ से, एक यहाँ से और एक यहाँ से। उनको रिमूव करने के बाद इसको हल्का सा पुश करेंगे तो ये फ्रेम लूज हो जाएगा। इस फ्रेम को हमने बाहर निकाला, फाइनली थोड़ा सा फ्रेम बाहर आ गया। अभी हम मार्केट चलते हैं, कुछ चीज़ें चाहिए हमें। ये एक ग्रीस छोटी सी चाहिए थी, रिसाइकिल की ट्यूब में ली है, ये काम आएगी अभी बाद में। कॉन्ट्रैक्टर साफ करने के लिए हमें पेपर चाहिए था, मेरे पेपर लिया हमने, और साथ साथ हम फ्रेम भी बनने के लिए दे आते हैं। ये फ्रेम हम यहाँ कारपेंटर के पास लाए थे इधर गांव में, और वर्कशॉप तो माशाल्लाह बहुत बढ़िया। इन्होंने हमें इसके साइज़ का ये लकड़ी का एक पीस बना के दिया। ये देखें अभी बिल्कुल एग्जैक्ट फिटिंग में आ रहा है। और अभी इनसे थोड़ी सी इसमें और मॉडिफिकेशंस करवाते हैं, उनके एजेस थोड़े से राउंड करवाते हैं और दिखाते हैं आपको कि ये कैसे कर रहे हैं।
ये जिसकी ग्राइंडिंग हो रही है। अब आप सेफ्टी का ख़ास ख्याल रखें, ग्लव्स पहन के अगर आपने कोई ऐसी मशीनरी यूज़ करनी हो तो ग्लव्स वगैरह सेफ्टी सारी पूरी रख के आप यूज़ करें। और नॉर्मली आप जब खड़े हो तो आपको गॉगल्स पहन के भी ऐसी मशीनरी के पास खड़े होना चाहिए। अभी दूसरी मशीन पे आ गए हैं, यहाँ इसके एजेस को और शॉर्प कर रहा है। ज़बरदस्त। कुछ नहीं सर, पीछे बारिश भी हो रही है। सीट बनवाने के बाद हम एक कुशनिंग करवाने के लिए ये इस एक शॉप पे आए हैं। इसे बोला इसकी कुशनिंग करवा दें, तो ये साथ साथ कुशनिंग कर रहे हैं। और फाइनल वीडियो के एंड पे आपको दिखाते हैं कि ये सीट लगा के कि कैसी लगती है, प्रोजेक्ट कैसा रहा हमारा, सक्सेसफुल या बाहर अच्छी लगती है सीट कि नहीं लगती। तो वीडियो एंड तक देखें, आपको दिखाते हैं। चलें जी, वो प्रोजेक्ट तो कंप्लीट हो गया हमारा। वीडियो के पे आपको दिखाते हैं कि लगा के कि बाइक कैसी लग देता है उसके साथ। अभी बॉडी के अपर आउटर पार्ट्स जो हैं बाइक के वो निकालना शुरू करते हैं और वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। फाइनली जी बाइक हमारा इस कंडीशन में है और इसकी जो बैटरी है इसके कॉन्टैक्टर में कम्प्लीटली रस्टेड है, आपको नज़र आ रहे होंगे। उसको भी क्लीन करते हैं। और बैटरी बड़ी लूज़ कंडीशन में है और इतनी लूज़ कंडीशन में बैटरी नहीं होनी चाहिए, स्पेशली 400cc बाइक की। ये इसके इलेक्ट्रिकल कनेक्शन की हालत देखें तो बहुत आपके सामने है, बहुत ही नाजुक और गंदी हालत में है। तो टूर से जाने से पहले, निकलने से पहले इन चीज़ों का मेरे ख्याल में को लाजमी ख्याल करना चाहिए। इनकेस अगर आप टूर पर निकलते हैं और कोई एक भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन कोई आगे पीछे होता है, बाइक प्रॉब्लम करता है, तो बिल्कुल समझ नहीं लगती कि बाइक के साथ क्या हुआ है। तो इन कनेक्शंस को भी निकाल रहे हैं, उनको साफ़ करते हैं, क्लीन करते हैं, प्रॉपर्ली सिक्योर करते हैं और जो लूज़ कॉन्टैक्टर्स हैं उनको टाइट करके दोबारा लगाते हैं। ये वाला पार्ट जी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको आप जब रिमूव करेंगे तो आपको याद रहे कि आपकी बाइक की जो रनिंग टाइम है
तो वो मीटर आपका जो है वो ज़ीरो हो जाएगा, रीसेट हो जाएगा। इसको आप निकालने के बाद 30 सेकंड्स निकाल के रख के डिस्कनेक्ट करने के बाद दोबारा कनेक्ट करेंगे तो आपका रीसेट हो जाएगा। तो हम ये रिस्क ले रहे हैं, इसको रिमूव करते हैं और तो हमारा जो मीटर है वो रीसेट हो जाएगा। अभी करंटली बाइक जो है वो 20,000 की रीडिंग्स थी उसकी, तो बाद में आपको दिखाएंगे कि बाइक की रीडिंग भी जो है, माइलेज भी है उसकी जो है वो रीसेट हो चुकी होगी। इसको ज़्यादा ख़ास एहतियात से निकालना। फाइनली जी सारे कॉन्टैक्टर्स वगैरह सब कुछ निकाल दिया हमने। और अभी ये देखें बाइक की ये एयर फिल्टर वाली प्लेस है। एयर फिल्टर की हमने कंडीशन चेक किया है, यूजेबल है। बैटरी की हालत बहुत ही नाजुक है, गंदी हालत में है बैटरी तो इसको भी रिमूव करते हैं। और लूज़ भी है, काफ़ी लूज़ है। हाई स्पीड पे बाइक या ऑफ रोडिंग जब आप कर रहे होंगे तो बैटरी बहुत ज़्यादा करती होगी, ये कर रही होगी। इसको भी प्रॉपर्ली सिक्योर करते हैं कॉन्टैक्टर स्क्रीन पर। मार्केट पे अलार्म लगा हुआ है, सॉरी हॉर्न लगा हुआ है। इसको ये भी बहुत ही लूज़ और उस कंडीशन में इसको निकालते हैं और प्रॉपर्ली यहाँ लॉक जो प्लास्टिक की होती है उनके साथ सिक्योर करते हैं, बल्कि रादर देन इसको स्क्रू कर देते हैं। सीट माशाल्लाह से चमक गई है, इसको हमने साफ़ कर दिया है, बाकी चीज़ों को भी क्लीनिंग कर दी है। ये एयर फिल्टर का बॉक्स था, बहुत डर्टी था, इसको भी साफ़ कर दिया। इसके अंदर भी बहुत डस्ट थी। बाइक जो हमारा फाइनली वॉश हो गया, इसको मैंने पेट्रोल के साथ कम्प्लीटली जो है स्प्रे से, पेट्रोल के स्प्रे से वॉश किया। सारे कॉन्टैक्टर्स रिमूव करके दोबारा लगाए हैं। और ये देखें जी, अभी बाइक की हालत देखें। अभी इसको वापस बॉक्स पैच करना स्टार्ट करते हैं।
फाइनली जी अल्हम्दुलिल्लाह बाइक हमारा ऑलमोस्ट बॉक्सअप हो गया है। ये आखिरी फ़िल्टर रह गया है। फ़िल्टर को हमने लगा दिया, फिर मैंने फ़िल्टर लगाया, इसको बॉक्स पैक करते हैं और वीडियो के एंड पे आपको दिखाते हैं कि बाइक की फ़ाइनल लुक आ रही है, क्या लुक आ रही है, जो कि हमने आफ्टर मार्केट एक वो भी इंस्टॉल की थी सीट पे। तो वीडियो के एंड पे आपको पिक्चर दिखाते हैं। चलिए इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस और फिल्टर्स वगैरह सब कुछ लगा दिए हमने। अभी इसका फ्रेम, ये जो हमने एक्स्ट्रा सीट लगाई थी वो, और आउटर बॉडी पार्ट इसके जो भी हैं उसको बॉक्स पैक करते हैं। जी चलते हैं बाइक के अगले हिस्से की तरफ। इंजन और उसके ऊपर जितने भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन हैं उनकी देखते हैं क्या कंडीशन है। एक्चुअल थ्रॉटल वॉश, थ्रॉटल सर्विस और बाकी छोटी मोटी इंजन के पार्ट ऑफ व्यू से जो चीज़ें हमको बाद में देखेंगे। अभी फिलहाल टूर निकलने से पहले देखते हैं कि अंदर के यहाँ के हिस्से की क्या कंडीशन है। चलो जी। बाइक का ये हिस्सा कंपैरेटिवली साफ़ लग रहा है, बट स्टिल इसके रेडिएटर को जो है हम साफ़ करने की कोशिश करते हैं। बाहर से जितना साफ़ कर सकते हैं पेट्रोल से, स्प्रे प्रेशर से वॉश करते हैं। फाइनली ये बाइक की फाइनल लुक्स हैं। आगे वाले पार्ट की साफ़ करने के बाद इसको मैंने अगेन पेट्रोल के प्रेशर के साथ इसको सारे इसी को वॉश किया है। रेडिएटर को जितना मैं वाइट से बाहर इसका वॉश किया है। बाकी कनेक्शंस सारे चेक किए हैं, कनेक्शन सारे ओके हैं। स्पार्क प्लग मैंने पहले रिमूव किया है, ये अपनी जगह पे है, बिल्कुल ठीक है। इसको मैंने वापस लगा दिया है। ये स्पार्क प्लग है, एक दूसरी साइड पे है। जी बाइक हमारा टूर के लिए रेडी हो गया। ये इसकी फाइनल लुक्स हैं। ये बैक सीट पे आप देखें, आपको मार्केट में इंस्टॉल करवाई है, अच्छी लग रही है, अच्छी खासी लुक दे रही है। बॉक्सेस के बगैर ये जगह बिल्कुल ही धब्बी सी लगती है। तो अगर छोटे वगैरह टूर पे निकलना हो आपने तो बॉक्सेस को हटा के ये सीट लगाई जा सकती है। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके बाद इंजन की थ्रॉटल सर्विस करते हैं और इंजेक्टर्स क्लीनिंग और इस तरह की छोटी मोटी जो इंजन से रिलेटेड चीज़ें हैं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।